हाय फ्रेंड, नमस्ते। कैसे आप लोग? ऐसा लगता है अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आपने अपने काम मस्त होंगे। फ्रेंड, सुबह के 5 बज रहे हैं। हम और खुशी जग चुके हैं और खुशी के लंच पे बना रहे हैं आलू का भुजिया फ्रेंड, और रोटी बना दे रहे हैं। खुशी नहाने गई है और यहाँ का आप लोग मौसम देखिए, बहुत ही अच्छा है, ठंडा एकदम, और लग रहा है बारिश आएगा। इस तरह से पूरा एकदम काला मेघ किया हुआ है। देखिए हवा चल रहा है और ये इधर हम लोग का अब सावन शुरू हो गया है। 22 तारीख से सावन स्टार्ट होगा फ्रेंड्स। और यहाँ का ये देखिए, वहाँ पर खेत दिख रहा है, कोई आदमी की है। देखिए फ्रेंड्स, धान बिहुन हो रहा है, धान बिहुन हो रहा है, लेकिन कल बारिश नहीं आया है। आज आएगा, एकदम कंफर्म लग रहा है कि आज आएगा। पूरा काला मेघ किया हुआ है, उधर भी काला मेघ किया हुआ है, पूरा काला मेघ किया हुआ है। आज बारिश आएगा। इधर एक लेडीज है, एक जेंट्स है, जो दोनों बिहन कर रहे हैं सुबह सुबह। हम लोग नदी में देखिए फ्रेंड्स, कितना थोड़ा सा पानी है, ज़्यादा पानी नहीं है। अभी पानी स्टार्ट हो जाएगा तो जहाँ ये पीला रंग का पॉलीथीन आप लोगों को दिख रहा है, पीला रंग का, वहाँ तक पानी आ जाता है फ्रेंड्स। इधर मेरे दोस्त का है ना, घर का थोड़ा सा पीछे, बस मतलब ऊपर आइए जाता है पानी। ये देख रहे हैं कि मेरे वीडियो बना रही है, कहाँ फोटो खींच रही है। तो चलते हैं, खुशी को तैयारी कर देते हैं। लो, इधर हो गई खुशी नहा के तैयार। क्या हुआ? बेल्ट मत। अब खुशी निकलेगी। खुशी खुशी गई, नीचे उतर गई माँ। ओए लड़की, 6-7 हो गया ना, इसीलिए आज खुशी का थोड़ा सा लेट हो गया। और दादी उसका घर पे। और देखो मेरे बेटी जा रही है। पीछे से दादी निकल के जा रही है। खुशी के लेट हो गया, इसके वजह से खुशी जल्दी आगे चल गई है। दादी उसका पीछे से बुलाते हैं, खुशी खुशी कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, पापा का हो गया है खांसी और सो के उठे हैं और खांसना चालू हो गया है। तो पापा के लिए गोलकी की चाय बना रहे हैं। हल्का सा गोलकी डाल देंगे, 2 तेज़पत्ता भी डाल देंगे, फिर सौंफ डाल देंगे और इलायची भी डालेंगे, ये लौंग, और फ्रेंड्स इधर है 4-5 तुलसी पत्ता, से भी हम डाल देंगे। पापा मम्मी लोग गाँव गए थे, तो गाँव का थोड़ा सा पानी लग गया, इसीलिए खांसी रही से दवाई चल रहा है। तो अच्छा सा काढ़ा टाइप का बना दे पियेंगे तो और अच्छा लगेगा। पर अभी ये सब काम नहीं करता है, दवाई काम करता है, पहले काम करता था। तो फ्रेंड्स, हम लोग इसी तरह जिस तरह चाय बनाए हैं, इसी तरह पूरा कोरोना में हम लोग पिए हैं काढ़ा बना के चाय। तो खांसी वगैरह नहीं हुआ था हम लोग का। डर था खांसी से ही कोरोना होगा का, क्या हम लोग ऐसे ही सुबह शाम काढ़ा पीते थे, सब पूरा फैमिली पीते थे, ताकि हम लोग खांसी ना हो। और नहीं भी हुआ था, ठीक ठाक था। तो पापा के लिए ये काढ़ा बना रहा है, पूरे सुन रहे हैं, खांस रहे हैं, हल्का हल्का खांसी हो रहा है। फ्रेंड्स, चाय बन गया है, छान लगते हैं। थोड़ा सा माँ के लिए बचा दिए हैं, माँ को भी दे देंगे, पर हुआ नहीं है, हम दे देंगे। तो फ्रेंड, ये रहा हमारा नाश्ता। पूरा घर वालों ने नाश्ता कर लिए हैं। ये बोदी आलू का सब्जी, परवल का और आलू का भुजिया, ये 3 रोटी, चाय। तो फ्रेंड्स, आज बहुत ज़्यादा लेट हो गया है। माँ पापा से पापा तब सबको नाश्ता कर लिए हैं। बच गए थे हम 1 लोग तक, जब भी करने चले 10 बजे। आज बहुत ही ज़्यादा काम था, काम करते करते लेट हो गया। फटाफट नाश्ता स्टार्ट करते हैं।